ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਸਵਾਗਤ ਹੁੰਦਾ ਪੰਜਾਬ ਅੱਡਾ 24/7 ਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਫਿਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਜੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਪੋਲੀਟੀ ਮੈਥ, ਹੈ ਨਾ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਅਤੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਪੇਪਰ ਨੇੜੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਆਪਣਾ PSSSB ਦਾ ਪੇਪਰ ਨੇੜੇ ਆ ਰਿਹਾ। ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਚਿਆ ਹੈਗਾ, ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਘੱਟ ਟਾਈਮ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬਚਿਆ ਹੋਇਆ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹੀ ਰਹੇਗੀ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਪਾਂ ਕਿਵੇਂ ਕਵਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਬਾਹਲੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਬਈ ਮੈਪ ਆਖਿਰਕਾਰ ਕਿਵੇਂ ਪੜ੍ਹੇ ਜਾਣ, ਹੈ ਨਾ, ਮੈਪ ਕਿਵੇਂ ਪੜ੍ਹੇ ਜਾਣ, ਆਹ ਚੀਜ਼ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਗੱਲ ਅੱਜ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਛਾ ਵੋਇਸ ਨੋਟ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜੀ, ਹੋਰ ਚਲੋ ਜੀ ਆ ਗਿਆ ਜੀ, ਆਹ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਹੈ ਨਾ ਬੰਸਲ ਸਾਹਿਬ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਤੇ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਗੱਲ ਹੋਏਗੀ ਮੈਪਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮਾਂ ਚਿੱਤਰਾਂ ਬਾਰੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿ ਆਖਿਰਕਾਰ ਉਹਦੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ ਆਪਾਂ ਇਸ ਦੇ ਬਿਹਾਫ 'ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਨੋਟ ਮੇਕਿੰਗ ਦੇ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਪ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਾਰਗਰ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਕਿ ਬਾਹਲੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਕਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਪ ਵਾਲਾ ਆਪਾਂ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਦੇਖਣਾ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਪਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਮੈਪ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਲਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਪ ਵਾਲਾ ਸੈਸ਼ਨ ਡੇਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਕਲੀਗਸ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਲਓ, ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਵਟਸਐਪ 'ਤੇ ਪਾਉਣਾ ਹੈ, ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਪਾਉਣਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਲੈਣਾ ਜੀ। ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਕਲਾਸ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕਲਾਸ ਦੇਖਣਗੇ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਧਿਆਨ ਦੇ ਲੈਣੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਲਾਈਵ ਕਲਾਸ ਜੁੜਨ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਡਾਊਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਊਗਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਬਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ, ਬਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਪਰ ਨਹੀਂ ਸੂਰਜ ਮੇਰੇ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਭਰਾ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕਲਾਸਿਸ ਲਗਾਈਆਂ ਨੇ, ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਟਾਈਮ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿਓ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤਵੱਜੋ ਦਿਓ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਰਹੋਗੇ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਬਾਰੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਲੈਂਬੋ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦੇ ਰਹੋਗੇ ਤਾਂ ਉਸਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਮਿਹਨਤ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਾਂ ਲੈਂਬੋ ਆਏਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ, ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਸੇਮ ਕੇਸ ਪੜ੍ਹਾਈ ਨਾਲ ਵੀ ਹੈ, ਜੇ ਸੋਚਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਕੋਂਸਟੈਂਟਲੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ, ਲੇਕਿਨ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸੋਚਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤਾਂ ਆ ਜਾਣਾ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਚਲੋ ਜੀ, ਇੱਕ ਵੀ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇੱਕ ਵੀ ਸੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਲਿਓ, ਇਹ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸੈਸ਼ਨ ਹੈ ਜੀ। ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਮੈਪਸ ਦੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਮੈਪਸ ਦੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਦਰਸਾ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ। ਵਰਮਾ ਸਾਹਿਬ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਹੈਲੋ ਤੋਂ ਲਿਖਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਜੇ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬੁਲਾਈ ਜਾਵੇ ਨਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗੇਗਾ ਮੈਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਖਿੱਚਵਾਂ ਹੰਗਾਰਾ ਵੀ ਮਿਲਦਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਹੈਗੇ ਹੀ ਹਾਂ। ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬਈ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ ਪੁੱਛੀ ਜਾਏਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ ਪੁੱਛੀ ਜਾਏਗੀ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜੀ ਮੈਪਸ ਦੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਬਿਲਕੁਲ ਬਰਕਰਾਰ ਰਹਿਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਪੁੱਛੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਮੇਕਿੰਗ ਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਆਪਾਂ ਆਲਟਰ ਕਰ ਦਾਂਗੇ, ਆਪਾਂ ਥਰੈਟੀਕਲ ਵਰਜ਼ਨ ਨੂੰ ਟ੍ਰਾਂਸਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਮੈਪਸ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਨੀਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜੇ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚਾ ਅੱਜ ਆਇਆ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਚਲੋ ਜੀ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਰੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕੀ ਹਿਸਾਬ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਮੈਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਦੋ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਮੈਪ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੈ ਜੀ, ਦੋ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਮੈਪ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਜੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਮੈਪ ਆਉਂਦਾ ਜੀ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਆਪਾਂ, ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਮੈਪ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੈਪ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਕਿਸ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ ਆਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਸ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਰੱਖਣਾ ਪਏਗਾ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਹੈਪੀ ਹੁਣੀ ਤਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੁਝ ਦੇਰ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਪਾਊਂਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸਮਝਾਉਣਾ ਵਾ ਅਤੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਾਂ ਜੋੜਾਂਗੇ ਫਿਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਚਲੋ ਜੀ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਮੈਪ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਸਟੇਟ ਜਾਂ ਕੰਟਰੀ ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕੰਟੀਨੈਂਟ ਦੀ ਚਰਚਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਖਿਰਕਾਰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਇੱਕ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਆਪਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਚਲੋ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ।
ਹੁਣ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸੇ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਧਿਆਨ ਦੇ ਦਾਂਗੇ ਅਤੇ ਇਨ ਦੀ ਐਂਡ ਜੇ ਆਪਾਂ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਮੈਪ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨਾਲ ਜੋੜਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਆਪਾਂ ਮਰਜ਼ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਮੈਪ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੀ। ਕਿਉਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਉਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਮੈਪਾਂ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਹਿਸਟਰੀ ਵੀ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਉਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਮੈਪ 'ਤੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਕਿਸ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ? ਭਾਰਤ ਦੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਮੈਪ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੰਨਾ ਚਾਹੋ ਉਨਾ ਇਹ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਜ਼ੂਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਮੈਪ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖ ਵੀ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਿਹੜਾ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਮੈਪ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਵੀ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ? ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਭਾਰਤ ਦੇਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ। ਭਾਰਤ ਦੇਸ਼ ਕਿੰਨੇ ਹਿੱਸਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਗੱਲ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਆਹ ਚੀਜ਼ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜੀ। ਹਾਂ ਬੱਚਾ ਤੈਨੂੰ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਹੁਣ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਯੋਗ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਮੈਪ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ। ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਦੱਸੂੰਗਾ, ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਮੈਥਡ ਬਿਲਕੁਲ ਪਰਫੈਕਟ ਹੈ, ਬਟ ਹਾਂ, ਬਟ ਨੀਅਰ ਟੂ ਪਰਫੈਕਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਆਹ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਜੀ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਭਾਰਤ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹਦੀ ਨੇਬਰਿੰਗ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨੇ, ਨੇਬਰਿੰਗ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨੇ, ਆਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇਮਲੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ, ਨਾਲ ਚੀਨ, ਨੇਪਾਲ, ਭੂਟਾਨ, ਬਾਂਗਲਾਦੇਸ਼ ਅਤੇ ਮਿਆਂਮਾਰ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਤਾਂ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਦੇਸ਼ ਹੋ ਗਏ? ਇਹ ਹੋ ਗਏ ਜੀ ਆਪਣੇ 6 ਹੋ ਗਏ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਅੰਜਨ ਨਾਗਪਾਲ ਮਰਜ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਬੱਚੇ, ਉਹ ਮਰਜ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਭਾਰਤ ਦੇ 6 ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹ ਪੜੋਸੀ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨੇਬਰਿੰਗ ਸਟੇਟ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਬਾਉਂਡਰੀ ਲਾਈਨਸ ਹੈ, ਬਾਉਂਡਰੀ ਲਾਈਨਸ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਆਰਡਰ 'ਚ ਲਿਖ ਲਓ। ਆਰਡਰ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਲਿਖਣਾ ਜੀ? ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲੀਏ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੀ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈ? ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ? ਚੀਨ ਨਾਲ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਫਿਰ ਨੇਪਾਲ, ਭੂਟਾਨ, ਫਿਰ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ, ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਕਰਕੇ 6 ਹੋ ਗਈਆਂ। ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਆਰਡਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਣਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਈ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਬਾਉਂਡਰੀ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਬਾਉਂਡਰੀ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲੋ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਆਹ ਮਿਆਂਮਾਰ ਹੈ ਆਪਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਮਿਆਂਮਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਰਾਜ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਸੀਮਾ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਨਾਮ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਮਣੀਪੁਰ, ਮਿਜ਼ੋਰਮ, ਨਾਗਾਲੈਂਡ ਅਤੇ ਅਰੁਣਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦਾ ਨਾਮ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਏਗਾ। ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਗਲੀ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਤਾਂ ਕੰਪਲੀਟ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਦੂਜੀ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਆਸਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੇਘਾਲਿਆ ਵਗੈਰਾ। ਇੱਕ ਇਹ ਫਾਰਮੈਟ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਜੀ, ਨੇਬਰਿੰਗ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਦੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਬਾਉਂਡਰੀ ਲਾਈਨਸ, ਆਪਾਂ ਜੇ ਕੋਈ ਨਾਮ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਯਾਦ ਕਰਨਾ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਰੈੱਡ ਕਲਿਫ ਹੋ ਗਿਆ, ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਮੈਕਮੋਹਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਕਮੋਹਨ, ਇਹ ਦੋ ਹੀ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀਆਂ। ਪਰ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਾਹਠ ਦਾ ਅਤੇ 72 ਦਾ ਯੁੱਧ ਆਪਾਂ ਭੁੱਲਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਕਾਹਠ ਅਤੇ 72 ਦੇ ਨਾਲ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਭਾਰਤ ਦਾ ਕੁਛ ਹਿੱਸਾ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ POK ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਥੇ ਬਣਦੀ ਹੈ ਬੱਚੇ ਆਪਣੀ LOC ਲਾਈਨ ਆਫ ਐਕਚੁਅਲ ਕੰਟਰੋਲ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਆਹ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ। ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਬਾਹਠ ਦੀ, ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਚੀਨ ਨੇ ਕੁਛ ਹਿੱਸਾ ਹਥਿਆਰ ਲਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ LAC ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਆਹ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ। ਆਹ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾ ਫਾਰਮੈਟ ਹੋ ਗਿਆ ਕੰਪਲੀਟ ਆਪਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਆਹ ਤਾਂ ਫਾਰਮੈਟ ਹੋ ਗਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਕੰਪਲੀਟ ਆਪਣਾ ਜੀ। ਅੰਚਿਤ ਸ਼ਰਮਾ, ਬੱਚਾ ਪੰਜਾਬ ਅੱਡਾ 24/7 ਹੈ ਤਾਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਬਾਤ ਕਰਾ ਦੂੰਗਾ ਮੇਰਾ ਭਰਾ, ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨੀਚੇ ਆਪਾਂ ਟੈਗ ਕਰਾ ਦਾਂਗੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਹੋਈ? ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਪ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ? ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਚਲੋ ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਦੋਗੇ ਕਿ ਸਰ ਨੇ ਇੱਧਰ ਦੇਖ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਅੱਖਾਂ ਪਾ ਕੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਮੈਪ ਹੀ ਪੂਰਾ ਯਾਦ ਹੈ। ਮੈਪ ਕਿਵੇਂ ਯਾਦ ਹੈ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਉੱਪਰ ਲਦਾਖ ਹੋ ਗਿਆ, ਇੱਧਰ ਹੀ ਸੁਣਾ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ, ਥੱਲੇ ਪੰਜਾਬ, ਰਾਜਸਥਾਨ, ਗੁਜਰਾਤ, MP, MP ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੱਧਰ ਚਲ ਜਾਓ UP, UP ਦੇ ਉੱਪਰ ਉੱਪਰ ਚਲ ਜਾਓ ਉੱਤਰਾਖੰਡ, ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹਿਮਾਚਲ, ਥੱਲੇ ਆ ਗਿਆ ਹਰਿਆਣਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਦਿੱਲੀ, ਉੱਧਰ ਆ ਜਾਓ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਥੱਲੇ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਆ ਗਿਆ, ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਥੱਲੇ ਕਰਨਾਟਕ ਆ ਗਿਆ, ਕਰਨਾਟਕ ਥੱਲੇ ਕੇਰਲ ਆ ਗਿਆ, ਵਿਚਾਲੇ ਵਿੱਚ ਗੋਆ ਆ ਗਿਆ, ਇੱਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਤਾਮਿਲਨਾਡੂ ਆ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਤੇਲੰਗਾਨਾ ਆ ਗਿਆ, ਤੇਲੰਗਾਨਾ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਛੱਤੀਸਗੜ੍ਹ, ਉਹਦੇ ਇੱਧਰ ਝਾਰਖੰਡ, ਥੱਲੇ
उड़ीसा आंध्र प्रदेश इधर वैसट बंगाल वो उपर सिक्किम आ गया। जो आप गल करिए थोड़ा जहा भूटान वाली साइड बगते हाँ भूटान वाली साइड थले मेघालय मेघालय सामने आसाम उपर अरुणाचल प्रदेश थले बंगाल अपना बंगलादेश वाली साइड त्रिपुरा त्रिपुरा के सामने वाले पास की आ गया अपना मिजोरम उपर मणिपुर नागालैंड। इस तरीके पूरा मैप याद करना है जी पूरा मैप याद करना है जी आ गल याद रखियो हूँ ठीक है। ओ यार भरा ईवनिंग होंगी है कि नहीं दैट हार्डली मैटर्स थोड़े कोई जज कर लगे इस चीज़ के उत्ते कि हाँ तुम ईवनिंग बोलती आफ्टरनून बोलता डजंट मैटर नहीं ना बिल्कुल जी। ये चीज मैप बेस्ड क्वेश्चन किमें करी थी मैं वो गल कर रहा इतने मैप बेस्ड क्वेश्चन किमें करी थी है यार मैप दिमाग में पूरा रहा है। इस आप गल करिए यूपी एक यहोजी स्टेट है साड़ी यूपी एक यहोजी स्टेट है जी मैक्सिमम स्टेट बाउंड्री टच करती है मैक्सिमम बाउंड्री टच करती है ठीक है। इस दिन गल याद रखना लद्दाख तो अपना यदा की नाम है जी अपना सिक्किम यहोजे स्टेट्स ने भारत के जो कि तीन तीन इंटरनेशनल बाउंडर शेयर करते हैं जी ठीक है। तीन तीन इंटरनेशनल बाउंडर बॉर्डर जोड़े होंगे है ये आते हैं आ गल याद रखना हमेशा ठीक। उस तो बाद जो बंगलादेश की गल करिए बंगलादेश चारे पास भारत में घिरया होया है लेकिन भारत का एक राज त्रिपुरा जोड़ा है एक घिरया होया है बंगलादेश तो तीन साइड तो नाल ठीक है जी आ गल याद रखियो है ना। हूँ इस तो बाद मैं थोड़ा जिन्होंने जूम आउट कर दवा जूम आउट करने जो आप गल लिखिए की करना है मैं देखना चलो जी जूम आउट करने वेले मैं सिर्फ इतने एक चीज़ करनी है चलो जी जूम आउट करने वेले मैं सिर्फ एक चीज़ करूँगा। देखो जेड़ा अपना श्रीलंका है जेड़ा अपना श्रीलंका है ठीक है जेड़ा श्रीलंका है ये बेसिकली क्या है साड़ा पड़ोसी मुल्क जरूर है लेकिन इहदे नाल कोई भी सीमा सांझी नहीं होंदी है। ये कुछ इस तरीके नाल मान लो साड़ा घर एवें है नाल दा घर चाची का है उस तो गाहां दा जेड़ा घर है ये साढ़े चाचे तैं का किसी होर का मान लो ठीक है पर वह भी साढ़े पड़ोसी होंगे पर आप उन्होंने बाउंड्री कोई भी शेयर नहीं करते। इस दे नाल दे बच्चे अंदर ही देखो सारी चीज़ जे मैं याद रखनी है सारी चीज़ मैं याद रखनी है पाक स्टेट की आप गल करिए जो एडम्स ब्रिज हों हों अपना एडम्स ब्रिज बन गया अपना हूँ इतने ही पंबन द्वीप है पंबन द्वीप के नाल जो होर आप गल करिए थोड़ा जहा इतने आ जाने आप इतने देखो इतने आ गई साड़ी जोड़ा आ ए ये आ गया सारा श्री हरिकोटा मतलब कहने का भवार्थ ये है मेरा ठीक है मेरे कहने का भवार्थ मेरा भरा यह है मैं कोई तीर नहीं मार रहा है चीज़ ठीक है ये चीज़ के उत्ते मैं बिल्कुल कोई तीर नहीं मार रहा मैं सिर्फ दस रहा कि मैप की ताकत क्या है जिन्या भी चीज़ा तुसी लिख के प्रैक्टिस करते हो उस तो वधिया भरा यह है कि तुसी जो भी वो चीज़ पढ़ रहे हो यार एक्स वाई जेड लेट इट बी एनीथिंग लेट इट बी एनीथिंग हर चीज़ जी है मैप के उत्ते उतार लो जी ठीक है मैप के उत्ते उतार लो गलबात सिरे लग जाएगी ठीक है। हुण इस तो बाद एक चीज़ होर देखो जे आप देखनी है बाली बार तुहानू आपां दसदे हां बाली चीज़ें दसदे हां ठीक है ईस्ट फ्लोइंग वैसट फ्लोइंग रटने नाल तो वधिया है ना जे तुसी मैप विच बना लो अपना जे आप दसदे हां तुहानू कई बार जिदा रिवर्स बारे दसदे हां आपां रिवर्स जिहड़ियां बंगाल की खाड़ी विच गिरदियां ने वह डेल्टा बनांदियां ने ठीक है रिवर वाला मैप आपां अगे लवांगे तो जिहड़ियां आ ए जिहड़ा भी आप चीज़ लिखते हाँ कि वैस्टर्न कोस्ट एंड ऑल ऑल बला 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 ठीक है वह किवें है जी जे आप ये देखो बच्चे तो इनू आप कहते हैं जी कोरमंडल तट कहने हाँ यो उपर देख लो उत्कल कहने आप जिन्हों मिला के कही है बंगाल तक तो नॉर्दन सरकार कहने हाँ हूँ जे तो या तो तुम लिख लो ठीक है या तो तुम लिख लो वो फिर रड्डी चलो बैठ बैठ के कोई फर्क नहीं पैंदा उस चीज़ नाल बट जे आपने कोरमंडल इत्थे लिख लिया उत्कल कोस्ट इत्थे लिख लिया ठीक है तो इनू कलैक्टिवली नॉर्दन सरकार कहता ठीक है 9 डिग्री रिज इनू कहता जे आप गल करिए पहाड़ मैं इत्थे बनाते अराकन यूमा वाले जे एक मैप के अंदर है जे एक मैप के अंदर तुसी अलग अलग चीज़ें डिफाइन करनी फॉर एग्जाम्पल मैं हूँ एक दूजा मैप लैंदा तुहाडे लई हूँ बच्चा जिदा आ वाला मैप अपने कोल ठीक है थोड़ा ज़रा बड़ा हो गया है देखो जी हूँ इत्थों की आप कल्ले कल्ले चीज़ बारे आप गल कर लें आप इत्थे लिखण की लोड़ ही नहीं पैनी भरा आपां नूं लिखण की लोड़ ही नहीं पैनी जे मेरे अकॉर्डिंग यह तरीका है सब तो बेस्ट है पढ़ ली आपने लाइन की पढ़ ली कि सिंधु जी नदी है उदा उद्गम जिहड़ा कित्थों हुंदा जी तिब्बत मानसरोवर तो हुंदा है देख लो जी इत्थे इत्थों दी आपां चले आ जगह जी अपनी आ गई अपनी मानसरोवर आ गई आ जगह मानसरोवर आ गई इत्थों दी दा फ्लो देखो जी फ्लो देखो पहले उपर जांदा फिर थले आंदा जी इत्थे आंदा जी तो इत्थे जिहड़ा है एक कराची आ गया ये थले कराची कित्थे गिर गया अरब सागर में गिर गया ठीक है जी हूँ एक नदियाँ कि हिमालय वाली नदियाँ जिन्नी है मैं वो बारे एक गल की डेल्टा बना
वह की बना डेल्टा, बाकी नदियां जिन्या भी है बंगाल की खाड़ी में गिरदिया ने सारा डेल्टा बनाते हैं। यदा फीचर देखना हो फीचर देखना हो थोड़ा जहाँ देख लो हमें देखो जी जे माड़ा जो थोड़ा जूम करोगे ना तो इनहैंस करके तो थोड़ू देखने को मिलेगा जिन्या भी नदियां ना ये अगे स्प्लिट माउथ है। स्प्लिट माउथ कुछ एवं होंगे यार, स्प्लिट माउथ एवें होंगे जी, मतलब बाड़ियाँ निकल जाएगियाँ। जबकि हूँ एक क्वेश्चन तो बार बार पूछे जाता है कि नदी है जो कि निकलती है। पहले एक चीज़ बना देने तेरे लिए फिर उस बाद देखते हैं आप। ठीक है हूँ सब तो पहला जो आप वैस्टर्न घाट ईस्टर्न घाट बनाने मैं बच्चे बना देना सारा कुछ जूम करके कर दूंगा मैं। ठीक है हूँ लॉजिक समझ आ रहा सारे, लॉजिक समझ आ रहा कि मैं थोड़ा कितने लेके जाना चाहता। कापियां कालिया करने के बजाय मैप काले कर लो भरा, कापियां कालिया करने के बजाय मैप काले कर लो। जो मैप काले कर लेना जिंदगी च कद नहीं भुलोंगे। आ मैं लिख के एक वारंटी होंगी है ना, मैं गरंटी देने तैयार हाँ, वारंटी भी नहीं गरंटी देने तैयार हाँ। ठीक है जो भी चीज़ पढ़ो मैप के नाल, मैप एक एटलस ले लो कहानी खत्म कर लो अपनी। ठीक है हूँ इतों की जे आप नदियों का अकॉर्डेंस देखना हो, कई तरीके आप नदियाँ बन सकते हाँ, पर सब तो पहला मैं थोड़ा एक बार पहाड़ बना के दे देना जेड़ा आ अपने की है जी, ये हिमालय वाले पहाड़ है। ठीक है ए तक बन गए हूँ हिमालय के पहाड़ों तीन हिस्से में बंडिया होया, आपने हिमालय के पहाड़ों तीन हिस्से में बंडिया होया। ठीक है जिन्हों नहीं भी पता है कोई गल नहीं, थोड़ा जहा ट्राई टू अंडरसटैंड कि मैं की समझाना चाह रहा, की समझाना चाह रहा वो गल देखनी है जी। सब तो पहला वड्डे पहाड़ जिन्हों कहते आप ग्रेटर हिमालय। ठीक है ग्रेटर हिमालय मतलब वो हाइट बहुत ज़्यादा होगी, फिर लैसर हिमालय मतलब ग्रेटर तो घट होगी, फिर थले आते शिवालिक। हूँ इस दे अकॉर्डिंग की याद करना होता सूँ, इस दे अकॉर्डिंग बच्चे जब भी कदम माउंटेन आ जाए ना एक चीज़ जिड़ी कि पूछी ही जाएगी। बच्चे मैं जूम कराँगा, मैं एक बार थोड़ा समझा रहा मैं, आई विल डेफिनेटली जूम इट आउट यार। नहीं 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 मैं थोड़ा दसूंगा ना कि एटलस, एक एटलस लेना फिर मैप्स लेने आपने एटलस से मैप्स। ठीक है मैं जूम कराँगा मेरा भरा, लेट मी जूम करना पैना कर दें आप। देखो जी हूँ है ना इतों की आप गल करिए भाई साहब ये साढ़े की बन गए, ये जेड़ा तुसी पूरा पूरा इलाका देख रहे हो ये पूरा हिमालय से, यह पूरा की है भरा हिमालय अपना। ठीक है जी हिमालय मिल गया आपको, हूँ हिमालय दे आप गल करिए सारा कुछ कच्चा चिट्ठा आप इतने लिख लेना जी, सारा कुछ कच्चा चिट्ठा जिहड़ा हैगा वह लिख लेना। जिहड़ी स्टैटिकल पॉइंट्स हुंदे ने उन्हों छड्ड के, स्टैटिकल पॉइंट मतलब जिहड़ी स्टैटिक स्टैटिक हुंदा जिद्दां मान लो सब तो पहला चढ़ाई किने कीती नहीं कीती वह इत्थे जिहड़ा मैप्स जगह हुंदी है उत्थे उसी मैप्स विच फिल करो, अगले कुछ नहीं। बिल्कुल बच्चे जे गल करिए ट्रांस हिमालय बच्चे इत्थे है जी, ये जिहड़ा हैगा काराकोरम आ गया के लिख देना इत्थे, फिर लद्दाख आ गया, फिर इत्थे की आ गया जंस्कर आ गया। इन्हां कलैक्टिवली तिन्नां लिख लो इत्थे ट्रांस हिमालय लिख लो इत्थे, गल खत्म होगी। इस तो बाद बच्चे आप आते हिमालय के उत्ते, हिमालय का यह पॉइंट फड़ना एक क्यों फड़ना दसागा हजे हूँ इतों ही लैके इतने तक आ जाना। क्यों लिया जिमें कि हर थाने की कोई सरहद होंगी है, हर थाने की कोई सरहद होंगी है। मनीष शर्मा मेरा भरा सिलेबस हजे खड़ जा हजे भरावा एटलैस पढ़ा रहा, मैं पढ़ा रहा बाले दिन तो तुम बोल रहे थे मैं पढ़ा रहा, लैट मी डू दैट ना। ठीक है सिलेबस बारे भरा हजे कोई कन्फर्मेशन नहीं, बट जेड़ा टेंटेटिव होगा प्रडिक्टिव होगा वो पिछे वो शायद सैटरडे या फ्राइडे मैं एक क्लास ली थी वो तुम एक बार देख लियो जी। ठीक है वो तुम एक बार देख लियो, ठीक है एक बार स्क्रॉल कर लो ना मिल जाएगी उत्थे। जिमें कि थाने की सरहद होंगी है कि इतों तो लैके इतने तक यह थाना है, जो हिमालय है बच्चे अपना यह होंगे जी अपना नामचा तो लैके इतने ब्रैकेट लिख लो तिब्बत, इतने लिख लो नंगा पर्वत, हो गया ना। हूँ यदी आ गए आप अगे चल के यदि सैग्रीगेशन कर लो, हूँ इतना इत सब तो पहला लिख लो पंजाब हिमालयस, फिर कश्मीर हिमालयस, फिर उत्तराखंड हिमालयस, नेपाल हिमालयस, फिर पूर्वांचल। ठीक है सारे नाम हो गए इतने, सारे नाम हो गए जी, कॉन्टीन्यूस रेंज है जी बिल्कुल, ये सारा कुछ हो गया। इस तो बाद इसके थलड़े पास बच्चे की आ जाता जी लैसर हिमालयस, लैसर हिमालय के बाद पंजाब के जो आप गल करिए जितों देखते नहीं शिवालिक आ जाता, गल ही खत्म आ गई। शिवालिक इतों आ गया, फिर कहते कहते गुजरात तो लैके दिल्ली तक, गुजरात तो लैके दिल्ली तक इतों ही बच्चे की आ जाता ये आ गया साढ़े अरावली। अरावली नाल की चीज़ पूछी जा सकती है माउंटेन्स के जी, सब तो पहला चीज़ पूछी जाएगी सब तो पहला एरिया, एरिया कंट्री
ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਟੇਟਸ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀਆਂ ਨੇ, ਕੰਟਰੀ ਅਤੇ ਸਟੇਟਸ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਆਹ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਈਐਸਟ ਪੀਕ ਪੁੱਛੀ ਜਾਏਗੀ, ਹਾਈਐਸਟ ਪੀਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਲੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਪੁੱਛੀ ਜਾਏਗੀ ਦੈਟ ਵਿਲ ਬੀ ਦ ਪਾਸ, ਦਰੇ ਕਿਹੜੇ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ ਦਰੇ ਨੇ, ਆਹ ਚੀਜ਼ ਪੁੱਛੀ ਜਾਏਗੀ। ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਦਾ ਸਿਵਾਇ ਕੁਛ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਮਾਊਂਟੇਨਸ ਵਿੱਚੋਂ, ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਫੜ ਲੈਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਂ ਮਨੀਸ਼ ਹੀ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਮਨੀਸ਼ ਹੀ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਧਿਆਨ ਇੱਧਰ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਲੈਸਰ ਮਲੈਸ ਨੋਨ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਬੱਚੇ ਕਿਉਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ, ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਉਹ, ਨਦੀਆਂ ਅਤੇ ਦਰੇ, ਠੀਕ ਹੈ। 3500 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 3500 ਮੀਟਰ ਹਾਈਟ ਹੋ ਗਈ ਦੀ, ਅਤੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜੇ ਆਪਾਂ 6500 ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਹੈ, 6500 ਮੀਟਰ ਹੈ, 3500 ਮੀਟਰ ਹੈ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਬੰਦੇ ਦੁਆਰਾ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਹੈ। ਅਰਾਵਲੀ ਆ ਗਿਆ ਇੱਥੇ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਉਹ ਲਿਖ ਲਓ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹਾਊਸ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਰਾਇਸੇਨ ਹਿੱਲ ਲਿਖ ਲਓ, ਗੱਲ ਖਤਮ। ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਸਤਪੁੜਾ ਵਿਧਿਆਂਸ, ਠੀਕ ਹੈ, ਵਿਧਿਆਂਸ ਉੱਪਰ ਹੁੰਦਾ, ਸਤਪੁੜਾ ਨੀਚੇ ਹੁੰਦਾ ਜੀ। ਇਵੇਂ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਲਓਗੇ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਕਿਆ ਨਰਮਦਾ ਵਿੱਚ ਪੈ ਗਈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪੈ ਗਈ। ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਪਿੱਛੇ ਦੱਸੀ ਸੀ ਭਰਾ ਆਪਾਂ ਨੇ, ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੱਸੀ ਸੀ ਕਿ ਹਾਂ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਤੋਂ ਟ੍ਰੋਪਿਕ ਆਫ ਕੈਂਸਰ ਪਾਸ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਲਾਈਨ ਇੱਥੇ ਪੂਰੀ ਬਣਾਓ, ਐਵੇਂ ਡੋਟ ਡੋਟ ਕਰਕੇ ਬਣਾ ਲਈ। ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਹ ਨਦੀ ਮਿਲੂਗੀ ਮਾਹੇ, ਇਹਨੂੰ ਐਂ ਕੱਟ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਦੋ ਵਾਰ, ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਵਾਰ ਇਹਨੂੰ ਕੱਟ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਆਹ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਹੋਈ, ਮਾਊਂਟੇਨ ਵਾਲਾ ਕੋਨਸੈਪਟ ਕਲੀਅਰ ਹੋਇਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਇਜ਼ ਇਟ ਕਲੀਅਰ ਟੂ ਐਵਰੀਵਨ, ਮਾਊਂਟੇਨ ਵਾਲਾ ਕੋਨਸੈਪਟ ਕਲੀਅਰ ਹੈ। ਬਾਈ ਕੋਈ ਸੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਜੇ ਸੈਸ਼ਨ ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਬਈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਮੈਂਟ 'ਚ ਆਪਣੇ ਆਂਸਰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਹਾਂ ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਚਲੋ ਜੀ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਰਤਨ ਮੇਰਾ ਭਰਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ। ਬਈ ਲੱਗਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਹੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਆਂਸਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਬਈ ਸਮਝਣਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਯਾਰ, ਇਟ ਹਾਰਡਲੀ ਮੈਟਰਸ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਦੋ ਵਾਰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਪਵੇ, ਤਿੰਨ ਵਾਰ ਪਵੇ, ਮੈਂ ਸਮਝਾਊਂਗਾ, ਮੈਂ ਸਮਝਾਊਂਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ। ਹੈਪੀ ਨੇ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਹਰਪ੍ਰੀਤ, ਠੀਕ ਹੈ ਬਈ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਜੇ ਇੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਾ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਜਿੰਨਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਰਗੜ ਦੇਣਾ, ਰਗੜ ਦੇਣਾ ਇਹ। ਗੁਜਰਾਤ ਰਾਜ ਐਮ ਪੀ ਝਾਰਖੰਡ, ਛੱਤੀਸਗੜ੍ਹ ਕਿੱਥੇ ਕਿਹਾ ਸੂਰਜ, ਸੰਦੀਪ ਭਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੌਲੀ ਕਰਾ ਦੀਏ, ਹੈ ਨਾ। ਉਹ ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਪੇਸ ਹੀ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਪਰਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਆ ਗਾਡੀਓ ਕਮੈਂਟ, ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਵੀ ਵਿਲ ਡੂ ਦੈਟ, ਡੂ ਅ ਸੈਸ਼ਨ ਔਨ ਦ ਵੈਰੀ ਸੇਮ ਥਿੰਗ ਦੈਟ ਯੂ ਆਰ ਆਸਕਿੰਗ, ਰਾਈਟ, ਡੋਂਟ ਯੂ ਵਰੀ ਅਬਾਊਟ ਦੈਟ, ਰਾਈਟ। ਵਿਕਾਸ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਰਿਪੀਟ ਕੀ ਕਰਨਾ ਆ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਵਿਕਾਸ ਰਿਪੀਟ ਕਰਨਾ ਮੇਰਾ ਭਰਾ, ਆਹ ਮੈਨੂੰ ਚੀਜ਼ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਉਸ 'ਤੇ ਉੱਤੇ ਅੱਗੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਾਂਗਾ। ਫਿਰ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਸਮਝਾਉਣਾ ਹੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਬੀ ਵੈਰੀ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਨਾ। ਆਈ ਜਸਟ ਨਾਓ ਆਈ ਟੋਲਡ ਯੂ ਦੈਟ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦਾ ਹਿਮਾਲਿਆਸ, ਦੀਜ਼ ਆਰ ਟ੍ਰਾਂਸ ਹਿਮਾਲਿਆਸ ਐਂਡ ਸੋ ਮੈਨੀ ਥਿੰਗਸ, ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਬੀ ਵੈਰੀ ਸਪੈਸੀਫਿਕ, ਰਾਈਟ। ਤੂੰ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਸੀ ਮੈਥੋਂ, ਪਰਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਬੱਚੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਨਾ ਤਾਂ ਯਾਰ ਜਿਹੜਾ ਸੈਸ਼ਨ ਹੋਊਗਾ ਨਾ, ਆਈ ਐਮ ਨੋਟ ਕਮਿਟਿੰਗ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਕਰਾਊਂਗਾ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਕਰਾਊਂਗਾ, ਬਟ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਰਵਾ ਦੂੰਗਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਰੈਗੂਲਰ ਬੇਸਿਸ 'ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਵੈਂਟ ਦੇਖਦੇ ਰਹਿਣਾ। ਚਲੋ ਜੀ, ਜੇ ਹੁਣ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅਗਲੀ ਚੀਜ਼ ਦਿਖਾਉਂਦੇ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਲੀ ਚੀਜ਼ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਚੀਜ਼ ਭਰਾ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲੋ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੀਏ ਜੀ, ਅਗਲੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਸਮਝਾਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ, ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਗੌਰ ਫਰਮਾਣਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ। ਹੁਣ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲੋ ਇੱਕ ਖਾਲੀ ਮੈਪ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲੋ ਮਿੱਤਰੋ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਖਾਲੀ ਮੈਪ ਆਇਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ। ਮੈਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਭਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਐਟਲਸ ਲੈ ਲੈਣਾ ਆਪਾਂ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਕ ਐਟਲਸ ਲੈ ਲੈਣਾ ਆਪਾਂ ਨੇ। ਕੀ ਕਰਨਾ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੰਦਰਗਾਹ ਭਰਨੇ ਆ ਆਪਾਂ ਨੇ, ਪੋਰਟਸ ਭਰਨੇ ਆ ਅਤੇ ਏਅਰਪੋਰਟ ਭਰਨੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਹੈ ਨਾ ਆਪਣਾ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਆ ਗਿਆ ਇੱਥੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਮੈਪ ਵਿੱਚ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਕਿਉਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਤਾਲਮੇਲ ਨਹੀਂ ਬੈਠਦਾ ਹੈਗਾ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਆਉਣਾ ਭਰਾਵਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ
नैशनल वाटरवे भी ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਤਾਲਮੇਲ ਤਿੰਨਾਂ ਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਐਡਿਟ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਪ ਗੰਦਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣੂਗਾ ਜੀ ਕਮਲ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸੋਣੀ ਬੋਲਦੇ ਆ ਨੀਲਗਿਰੀ ਹਿਲਸ ਬੱਚੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕੇਰਲ ਤੇ ਤਾਮਿਲਨਾਡੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਨਾ ਇੱਥੇ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਟ੍ਰਾਈ ਜੰਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਇੱਥੇ ਠੀਕ ਹੈ ਮਤਲਬ ਕਮਲ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਮਾਟਰ ਨਹੀਂ ਸੋਹਣਾ ਹੈਗਾ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਮਾਟਰ ਦੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ चल मेरा भरा जस्ट किडिंग हूँ एक चीज देखो जे पोर्ट की आप गल करिए बंदरगाह कितने कितने हो सकते मतलब इतने ही हो सकते है इतने ही हो सकते है ये सानू पता है हूँ एक चीज आप देखो कंप्लीटली नीलगिरी जी हिल्स है ना यह कंप्लीटली टामिल च नहीं है कंप्लीटली टामिल च नहीं है आ गल याद रखना हमेशा ठीक है चलो हूँ ये जो आप गल करिए पहला वो पोर्ट्स की गल कर लें आप कितने कितने है जी अपने को कांडला पोर्ट इतने है एक इतने बिंदु बनाता कांडला बन गया इतने महाराष्ट्र में दो है जे एन पी टी है जी तो मुंबई पोर्ट ट्रस्ट है जी दो इतने बनाता जी मुरमुर गांव इतने बनाता जी फिर उस तो बाद कोची इतने बनाता जी कोच नहीं अपना की कहते हैं इन्नौर जोड़ा पोर्ट है वह केरल इतने बनाता जी कोचिन एंड इन्नौर इतने बनाता जी ठीक है वाइजैग इतने बनाता जी पारादीप इतने बनाता फिर उस तो बाद हल्दिया इतने बनाता गल खत्म पोर्ट खत्म हो गया अपने पोर्ट खत्म हो गए इतने पोर्ट खत्म हो गए एयरपोर्ट की बारी सेम इस तरीके रैप्लीकेट कर लेना नैशनल वाटरवे नंबर जो थोड़ा समझाया एक बार फिर दोबारा रैप्लीकेट कर दो वॉज द बिग डील वॉज द बिग डील कोई नहीं हैगी ठीक है जी हूँ अगली चीज़ दें जी आप हूँ अगली चीज़ की है जी जो आप गल करिए इसे मैप के उत्ते अगली चीज़ समझाने हूँ यार कितने गया ठीक है हूँ अगली चीज़ के अच्छा यार एक तो यार इरेजर जी है हुण जिहड़े भरा जिन्होंने बैच ले लिया ठीक है उन्होंने बहुत बहुत मुबारक है जिन्होंने नहीं लिया उन्होंने वास्ते जी ठीक है ठीक है मैप खाली लेने पैने ने मैप खाली लेने कि है रुक जाओ फिर आप भी थोड़ा दस दें कि हिसाब किताब बनता है जो आप गल करिए ਇੱਦਾਂ ਕਦੇ ਖਾਲੀ ਮੈਪ ਲੈ ਲਓ ਇੱਦਾਂ ਕਦੇ ਖਾਲੀ ਮੈਪ ਲੈ ਲਓ ਯਾਰ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਲੈਣੇ ਹੈਗੇ ਆਹ ਲੈ ਲਓ ਇੱਦਾਂ ਕਦੇ ਖਾਲੀ ਮੈਪ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੇਟਾਂ ਸਟੂਟਾਂ ਬਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਲੈਣੀ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਨਾ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਉਹ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਮਾਰਕ ਕਰ ਲੈਣਾ ਲਿਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪਏਗੀ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ ਦਿਮਾਗ ਫਿੱਟ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਮਾਗ ਫਿੱਟ ਨਹੀਂ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਕੁਝ ਫਿੱਟ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ठीक है हुण ये चीज़ असी फिर गल करते हैं बच्चे रिवर्स के उत्ते रिवर्स आ गई दो तीन चीज़ा याद रखनी है जी रिवर के बारे एक तो बच्चे ओरिजिन पुछता थोड़े तो ओरिजिन के बाद पुछता है डैम पुछेगा डैम के पिछे रिजरवायर कितने है जी वो नाम पुछेगा फिर उसके बाद किस विच मर्ज होंगी है मर्ज का मतलब या तो किस विच फॉल कर जाएगी फॉल करने का मतलब है या तो किस विच मर्ज करेगी या किसी पानी च गिरेगी जाके या तो बंगाल की खाड़ी गिरेगी या फिर अरब सागर के गल्फ ऑफ खंबा के गिरेगी आ चार चीज़ा पूछी जाए तो लोंगेस्ट हाईएसट आप उही गल कर लेंगे जी आप सर मैप खाली भी देंगे जी जी भरन ली और नहीं हाए मनप्रीत कौर बच्चे नहीं यार वो तो असं अपने वास्ते ही लेने हैं वो तो अपने वास्ते मैप लेने हैं कि चीज़ा अपने याद करनिया एक दसवीं वाला पेपर हो रहा चीज़ा याद करने वास्ते देखो नोट्स मिल जाते हैं तुम्हें ठीक है अक्सर तुम सारे गल कहते हो सर पी डी एफ दे दो पी डी एफ देना कोई वड्डी गल नहीं हैगी पी डी एफ देना कोई वड्डी गल नहीं हैगी तुसी बहुत शहनशाह बन जाना पी डी एफ लैके नहीं शहनशाह उस दिन बनोगे ना जिमें जिस दिन थोड़ा पूरा मैप याद होगा जिस दिन पूरा मैप याद होगा उस दिन शहनशाह बनोगे ठीक है जी ठीक है गुरी मेरा भरा ठीक है जी मैं तो सारे एक ही गल कहना मैं तो जिस भी रूप से देखना चाहते हो देख लो बड़ा भाई छोटा भाई जिस भी रूप से देखना चाहते हो देख सकते हो क्योंकि मैंने कोई उस चीज़ ना वो नहीं है ठीक है चलो जी हूँ आप पढ़न की गलते आ जाने पढ़न की गलते वापस आ जाने माड़ा जहा सैशन हूँ वीर बन के शेयर ही कर लो माड़ा जहा है कि नहीं क्योंकि बाली मेहनत लगी है अच्छ मैं खुद कहना वहाँ ठीक है हूँ ये गल होगी रिवर देख ली कि शुरू कितों तो हुई
मतलब मान लो इंदस इत्थों तो शुरू हुई, सतलुज इत्थों तो शुरू हुई, ब्रह्मपुत्र इत्थों तो शुरू हुई। इत्थे बीपी का ओरिजिन पॉइंट लिख लो बीपी, इत्थे लिख लो अपना इंडस का ओरिजिन पॉइंट, इत्थे लिख लो अपना सतलुज का ओरिजिन पॉइंट हो गया। ठीक है, इत्थों ही निकल के जब गल करिए पंच नद इत्थे हो गया जी, ब्यास जिहड़ा हो गया आ वाली ब्यास हो गई, इत्थे की आ जाएगा अपना हरि के पतन आ गया। इस तरीके नाल उपर अपना याद रखियो वो डैम आया क्या ना महाराजा रणजीत सिंह डैम आ जाएगा इत्थे। जे इत्थरी थ्री कित्थे पौंगडन याद कर लो, चिनाब का उपर याद कर लो, तो मतलब जिथे भी तुसी डैम याद करते हो उत्थे एक मार्का मार लो जी। बिल्कुल निशा की कहती मास्टर नहीं पंप चकदा, मास्टर का पंप चकदा नहीं, मास्टर का टुल्लू पंप खराब होया पिया। डेली का 10 मिनट मेरा भरा, बिल्कुल रतन डेली का 10 मिनट देख लो, जो भी कुछ तुसी ज्योग्राफी पढ़ते हो, जो कुछ भी ज्योग्राफी पढ़ते हो ठीक है, सब कुछ वो तुसी इस तरीके याद कर सकते हो। यह मेरा मनना है, मैं एवें ही याद किया हो, मैं एवें ही याद किया है। हुण इहना कहना मास्टरी थोड़े वाला मैप कित्थे है, मैं भी कच्चा खिलाड़ी सी, मैं मैप बना के बिच भर लैंदा सी। ठीक है, वर्ल्ड एटलस विच भी हाँ बिल्कुल करना पऊगा। ठीक है, ठीक है, वर्ल्ड का किवें करांगे दसांगे ना, आप वर्ल्ड का किवें करांगे आप दसांगे। यार टुल्लू पंप की ना कहते होना है ना, ए तू ना गुरी हट जा हट जा हट जा है, चल चल ठीक है ठीक है, जिधर जाना ना उधर ना जा। ठीक है, बहुत कब्बा सवाई मास्टर का। ठीक है, चल मेरा भरा देखो हासी खेडिया लगी रही ना, मूड फ्रैश होना चाहिए सारे का, पढ़ने वेले दिमाग फ्रैश। हुण मैं चीज़ें दस रही थोनों भी, हुण एटलस कहड़ा ले लिए विकास मेरा भरा, जिहड़ा कहेंगे वो ले लेंगे, वर्ल्ड दे लईए एक वर्ल्ड दे लैने, रुक जा आप वर्ल्ड दे लैने, रुक जा औखा पाए तो वर्ल्ड ये सीधे नक्शा कोई नहीं है, हुण जिद्दां दा वी इहनां नाल काम चला लो। ठीक है, हुण इहनां कहिंदा मास्टर जी एच डी क्वालिटी है नहीं, इहदी उह नहीं हो सकदा मेरे तों हुण। ठीक है, चलो जी ठीक है जी, इहनां नाल जिद्दां दा हैगा हुण माड़ा जिहा काम चलायो इक वारी, हुण तुहानूं पूरी गल्लबात करदे हां जी। कोई नहीं तेज बच्चे, कोई नहीं क्लास लग रहे हूँ, मैं तो इन्नी मेहनत नहीं होना कि दिश बजा, मैं तो इन्नी मेहनत नहीं होनी है। कौन मर गया हूँ, इस टाइम है माड़े जे आप बीजी। ठीक है, चलो जी ठीक है, हूँ देखो भरा बड़ी शांति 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 शांति, हूँ देखो कि चीज़ वर्ल्ड में पूछी जाती, तो वर्ल्ड में कि चीज़ पूछी जाएगी, पहला किड़े माउंटेन्स कितने है। ठीक है, माउंटेन्स तो बाद अगली चीज़ की पूछी जाएगी ग्रासलैंड केड़ा कित्थे है। ठीक है, फिर इस तो बाद ग्रासलैंड तो बाद जब आप गल करिए इसे माउंटेन की पीक पूछी जाएगी, कोई लेक पूछी जाएगी, लेक दे अगली चीज की चीज़ पूछी जाएगी डेजर्ट पूछी जाएगी। फॉर एग्जाम्पल आप डेजर्ट की ही गल कर लें आप, ठीक है डेजर्ट की ही गल कर लें आप। ठीक है जी, चलो जी बच्चे जसप्रीत कौर मैं इकनोमिक्स नहीं पढ़ाता क्योंकि पंजाबियों की इकनोमिक्स थोड़ी वीक होंगी है। ठीक है, पिंड वाले की खास करके, क्यों क्योंकि जिन्ने पैसे सू मिलते हैं आप वो तो बाद
खर्च कर दीजिए ता करके मेरा अकाउंट जो हमेशा डेफिसिट च रहा इस करके इकनोमिक न हथ पाता जी जी नहीं करता अपना है ना जिदन सा सरपलस पैसा बद हो जाऊंगा ना उदन इकनोमिक हथ पावे तो उदन आता कदम नहीं। चलो जी गल करते हाँ कुछ जरूरी गलों की कि मैप किमें आप देखा आप एक बार देखो जी वर्ल्ड दी चीज़ा पूछी जा सकती है भरा ठीक है जी। चलो जी आप गल करिए सब तो पहला जे आप गल कर लें कि डेजर्ट की गल कर लें डेजर्ट के भारत सब तो पहला मार्क करो थार डेजर्ट इत्थे हो गया मंगोलिया का गोभी इत्थे हो गया गोभी तो बाद जब थोड़ा थले इत तिब्बत आ जाता टाकला माकन इत्थे आ जाता जी अपना ठीक है टाकला माकन तो बाद थोड़ा जहा इस तो उपर उज़्बेकिस्तान कजाकिस्तान च काराकुम कजायलकुम इत्थे आ गया अपना दो इत्थे हो गए। इस तो बाद आप गल करिए जे अरेबियन डेजर्ट साढ़े इत्थे आते अपने हुण अरेबियन डेजर्ट के बाद थोड़ा जहा पूरा सहारा आ गया अपना है ना उसका कोई फर्क मतलब नहीं पैंदा सारा कुछ हो जाएगा जी। इस तो बाद गले गल करिए इत्थे नामिब डेजर्ट इत्थे आ गया अपना नामिब डेजर्ट तो बाद पेंटागोनिया डेजर्ट इत्थे आ गया अपना पेंटागोनिया डेजर्ट तो बाद जो आप थोड़ा जहा उपर इधर बोलीए तो सोनोरन तो मुजावे इत्थे आ गया आही मेन होंगे जोड़े पूछे जाते हैं जी ठीक है। नो बच्चे राजविंदर जे गल करिए गोभी डेजर्ट दुनिया का लार्जेस्ट नहीं है लार्जेस्ट बच्चे अफ्रीका है लार्जेस्ट इज अफ्रीका ठीक है अफ्रीका होंगे दुनिया सब तो बड़ा पर जे आप दुनिया का सब तो बड़ा कोल्ड डेजर्ट की गल करनी हो एंटार्टिका होंगे है जे हॉट डेजर्ट की गल करनी है तो इत्थे हो जाता जी ठीक है जी आ चीज़ याद रखना जी। मैं गुजारा बच्चे जे आप क्लास की टाइमिंग की गल करिए मेरी क्लास हैगी शाम को 5 बजे है जिदा मैं याद है 5 बजे मेरी क्लास की टाइमिंग है ठीक है। चलो जी सर प्लीज पंचनद बता दो कहाँ कौन सी प्लेस पे है पंचनद जी आप गल करिए लाहौर के कोल पैंदा जी परले पासे। चलो जी क्लियर एशिया गोभी कालाहारी बोत्सवाना इत्थे मिल जाएगा थोड़ा थोड़ा जहा उपर इत्थे कालाहारी इत्थे मिल जाएगा जी ठीक है जी। तो मतलब मेरे कहने का भाव अर्थ यह है जे तुसी एक एटलस परचेज कर लेने हो उस तो बाद एक बारी दो बारी उन्होंने देख करके उस तो बाद इत्थे आ जाना जी। सर सर यह किस तरह मतलब क्वेश्चन किस तरह बना के आऊगा हाँ किस तरह आऊगा जी याद ही करना आपने याद किस तरीके करना पहली चीज़ पूछेगा कि टाकला माकन डिजर्ट कितने है जी तिब्बत है जी गोभी डिजर्ट कितने है जी कितने है तो दस देना मंगोलिया के है कालाहारी कितने है अफ्रीका के है बहुत समाना फिर नामिब कितने है नामीबिया है पेंटागोनिया कितने है अर्जेंटीना क्योंकि नाल जब तुसी बच्चे उत्ते कंट्री देखते होंगे उत्ते की होगा जी कंट्री देखते होंगे जी आ याद रखना जी ठीक है जी। जसप्रीत बच्चे बेसिक वीडियो किस चीज़ की चाहिए मैनू भी तो पता लगे है ना मैनू यही ना पता कि हुण तुसी केड़ी चीज़ की बेसिक वीडियो मंग रहे हो है ना। अरे ललुआ का हो भैया तुम हो आगे का हाँ चलो जी आ चीज समझ आई थोनों फिर उस तो बाद जो आप गल करिए लेक्स दी लेक सब तो पहला आप गल कर लिया इतने थोनों ग्रेड 5 लेक्स मिल दिया ने ठीक है ग्रेड 5 लेक्स इतने मिल दिया ने आ साडा चहेता कॉन्टिनेंट है मित्रों ठीक है आ साडा चहेता कॉन्टिनेंट है क्यों है जी क्योंकि इतने कनेडा इतने अमरीका हो गया ये थले मैक्सीको वाली कंध फिर पनामा वाले जंगल फिर इतने पाब्लो एस्कोबार दा आया कोलंबिया आ गया गल आई कि नहीं आई समझ आई गल मतलब कि अपने आप नू थोड़ा जा इनवॉल्व करो चीज़ विच इनवॉल्व करो कि जे मेरा रब न करे सारे सरकारी नौकरी लग जाए जी रब करे जे किसी डोंकी लानी पैगी सरकारी सरकारी जॉब ना लगे मन के चलो पक्की कुड़ी भी नहीं मिली किस्मत खराब है ना तो फिर मुड़ के की होगा जी फिर डोंगी लानी पेगी डोंगी किवें लावांगे पहला जावांगे पनामा वाले जंगलों फिर मैक्सीको जावांगे मैक्सीको की कंध पार करके अमरीका जावांगे फिर अमरीका तो होंदे होंदे कनेडा जावांगे है ना इस तरीके नाल जी आ याद रखना तुसी ठीक है। ठीक है सोनू पारिक मेरा भरा मैनू कि एक दिन याद होया जी मैंने कहे एक दिन याद हो गया सीगा मैं दस रहा फॉरमेट की सारे मैंने एक क्वेश्चन पूछते ना कि मार्टरी किमें याद रहा एवें याद रहा यार एवें याद रहा ठीक है। चलो आ गल होगी हूँ इंडियन ओशन की गल की जाती है उसकी शेप की गल समझा मैं शेप की गल समझा
आ इतों ट्रैंगल बन गया जी, एक लैन बन गई खिंच गई इधरों, तो एक लैन इधरों खिंच ली, तो जे आप इन्हें दोनों इकट्ठा करिए तो ट्रैंगुलर शेप नहीं बनेगी, बिल्कुल बनेगी। फिर क्या ये इंग्लिश का एल्फाबेट एस नहीं बन रहा? बिल्कुल बन रहा जी, ठीक है। फिर क्या इतने स्वेज कनाल थानू नहीं पता लग सकती है? लगेगी। भूमध सागर इतने नहीं पता लगेगा? लगेगा जी। उस तो बाद क्या इतने थोड़ा जिब्राल्टर नहीं पता चलेगा? बिल्कुल चलेगा। इस तो बाद इंग्लिश चैनल की गल करिए इतने देख मिलेगा, इंग्लिश चैनल मिल गया इतने, ग्रीनलैंड ए रहा, आइसलैंड ए रहा, फिर रशिया तो सीधा अलास्का, यह रशिया का पार्ट है जी, तो पाक स्टे बेरिंग स्टेट सूँ इतने मिल जाएगी, इंटरनेशनल डेट लाइन होगी अपनी, यह आई एस टी इतों खिंच लवेंगे आप। होर दसो, ये सारिया गल्लां कर मैं सिर्फ और सिर्फ थोड़ा तरीका दस सकता मेरे भरावो, मैं तरीका दस सकता, इन दी एंड करना तो तुम्हें ही पैना है। समझ आई सारे गल भाई? लालू के पिछे तो हट जाओ, लालू ने थोड़ा पेपर पास नहीं करना है, ठीक है। जैडी बादशाहत होंगी ना तो वो आप मुंडा आई पी एस लगे होंगे, पर फिर पोलीटिक्स में आ गए, क्योंकि इंडिया में यही होंगे पोलीटिक्स का, पोलीटिशन का मुंडा पोलीटिशन। इफ यू रियली वॉन्ट टू चेंज योर लाइफ एंड वॉन्ट टू डू समथिंग फॉर योर फैमिली, दैन यू शुड फोकस ऑन योर एग्जामीनेशन एंड प्रिपरेशन, ठीक है जी। इस करके मेरी बेनती है सारियां नूं, जे अज ये आप कर रहे हाँ तो इहदा पूरा करना है जी, ठीक है जी, आ करना है जी। तुसीं सारे ने जिहड़ी भी मैं गल बोलदा, जिहड़ी भी चीज़ आपां जिहड़ा भी क्वेश्चन करदे हाँ, जिहड़ी भी चीज़ मान लिया, वह सारा तुसीं करना है, चाहे कुछ मर्जी हो जाए, रो लो धो लो, जो थोड़ा दिल करदा कर लो, बट इन द एंड यू हैव टू वर्क हार्ड एंड एफिशियंटली वर्क हार्ड, राइट। जे नहीं करोगे ना यार, फिर उही गल आ जानी, फिर आप सरकारों को कोसांगे, फिर कहेंगे मैनू गाइडेंस नहीं वधिया मिली, मैं ये कर दिंदा, मैं वो कर दिंदा, हुण घर दिंदा, फिर पैसे लेने हैं 20-25 लाख, मैनू बाहर भेजो, मैनू बाहर भेजो, आ गल थोड़ी बनी यार। रिया बच्चे, व्हाट यू रियली वॉन्ट टू आस्क, ठीक है, लेट मी नो। जिन्नियां भी चीज़ें मैं दस रहा, जिन्हें भी आप क्वेश्चंस किए हुए हैं, जिन्हें भी आप पिछले क्वेश्चंस किए हैं, कुछ ना करो, ठीक है, सारा कुछ मैथ्स के थ्रू याद करना, बस दैट्स इट, ये बेसिक चीज़ है, ठीक। चलो जी, हुण इस तो बाद जे वर्ल्ड मैप विच होर की पूछा जा सकता है, आ दस दे एक बारी, वर्ल्ड मैप दे विच की पूछा जा सकता है? एशिया की सब तो लंबी नदी, ठीक है, उस तो बाद ऑस्ट्रेलिया सब तो लंबी नदी, मुर्रे डार्लिंग, उस तो बाद अफ्रीका की सब तो लंबी नदी जिहड़ी नाइल नदी है, इहदे विच जाके गिरदी है जी, उस तो बाद इहदी सब तो लंबी नदी ए गल्फ ऑफ मैक्सीको दे विच गिरदी है, एमाजोन इत्थे गिरदी है, दसो की रह गया पिछे, दसो की रह गया, वट इज एस? एस बच्चे शेप सीगा, ठीक है, जिदा मम्मी मम्मी भी नहीं कदे बोलते ना कि हाँ सर्दियों में उर्दू का अट्ठा बन के पे रहने, हूँ जिहड़ा इहदा अपीयरेंस है बच्चे ए एस वांगू है, दैट्स इट। नो नो शी गॉट इट, ठीक है, ठीक है मेरा भरा। गुरी नहीं यार, आ जाती सारे समझ आ जाती भाई, कोई सैशन शेयर कर लो फिर भरा, जे समझ आ गई ना माड़ी मोटी, तो एक कोई सैशन शेयर तो लाइक जरूर कर लियो अपने आप, है ना। थोड़े दिमाग दे विच हर बार एक चीज स्ट्राइक करनी चाहिए है, वो एक चीज है कि आ बिंदू जहा कि जी आ की चीज है, दैट इज मोजाम्बिक। हुण जे आप इहदी गल करिए डिएगो गार्सिया, हुण इहदी गल करिए बोर्नियो, जावा, सुमात्रा, म्यांमार, लाओस, हुण इहदी गल करिए तां इह माइक्रोनेशियन कंट्रीज ने, इह ऑस्ट्रेलिया है, तैसमेनिया है, न्यूजीलैंड ए रहा अपना, जापान ए रहा अपना, दसो जी, फिलिपाइंस ए रहा, ताइवान ए रहा, बीरे ललकारा जिहड़ा रहा ना, है ना यार, सारे पढ़ लो एक बारी ना, सारे पढ़ लो एक बारी, है ना, मैं सिर्फ थोड़ी हेल्प कर सकता जी, बाकी तुम्हें आपे करना पैना। एनिथ क्रिएशन बच्चे पनामा कैनल इत्थे अपनी जी इत्थे देखने को मिलती है, पनामा कैनल इत्थे हो गया, स्वेज कनाल इत्थे में देखने को मिलती है, ठीक है। हुण इहदा तुसीं अपने जे मैं तो सिर्फ तुहानूं दस सकदा कि मैं आ चीज़ इस तरीके नाल कीती है, दैट्स इट। ऑसम सेती है, जे गल करी रेसीडेंस का प्रूफ नहीं है कोई चक्कर नहीं हैगा, जनरल कैटेगरी कंपीट करोंगे, अगली गल।
लवी रगड़ा मूंदा पा के कुटिया ना किसी ने तेन, ठीक है, पता लग जाए पढ़ना पढ़ ला नहीं तो चल जा, ठीक है ठीक है, मिनट लगेगा यदा पढ़ी तुम ऑनलाइन रहे हो, जो ऑफलाइन होंगे ना किसी चूं तो चाह नहीं होनी सी, जे कोई मेरा कभी ऑफलाइन बच्चा मिल जाए ना पुछ लड़ा एक बार मार्टर की करता सी, फिर पकाई ना मारो यार, इफ यू आर गिविंग एफर्ट दैन यू शुड नो डू द साइमल्टेनियसली। आ चीज समझ लगी बच्चे, एजेंडा जोड़ा मैं सीगा क्लीयर हो गया जी, गल क्लीयर हो गई जी, यार जी पकाई मारने वाला टॉपिक होंगे ना बिच मैं आप ही कर लेने सी, यू नाई यू गाइज आर अवेयर ऑफ दिस कि आप घट नहीं है किसी चीज़ में, ठीक है पकाई मारने आप थोड़े तो दो रत्तियाँ ऊपर ही होवेंगे, ठीक है, तो ये चीज़ समझने वाली यार, ये फोकस करके पढ़ो यार, की मजाक बना के रखे हो जी, ये कोई डे मैं एवें तो है नहीं, मैं डेली डेली करा दिंदा, मैं डेली डेली तो करवादा नहीं, मैं जे करा रहा हाँ तो पढ़ लो एक बार यार, ठीक है, आ जिहड़ा मेरा भरा है आ चीज़ां तुसीं करनियां ने, ठीक है, होर की कर सकते हो इहदे विच ही मैनशन कर लो कि टोटल नंबर ऑफ कंट्रीज़ किन्नियां ने, इत्थे भी इत्थे भी इत्थे भी, सब तो वड्डी कड़ी सब तो छोटी कड़ी, गल खत्म, पॉपुलेशन कित्थे ओ विच मैनशन कर लो, ये सारी गल करनी है तुसीं, ठीक है, पॉपुलेशन की गल कर लो सब तो वड्डी, इदा गल कर लो सारी चीज़ां हो जाएगी इत्थे, समझ आई सारी गल, तैनों कराउणा मैं गल, मैं रवि लाकड़ा तेन मैं कराउना गल, चलो जी ठीक है बच्चे, अज ही घरे जाके ना, क्योंकि देखो कल अपनी शाम को क्लासा स्टार्ट होनी तो शाम को तुम बाहर जा नहीं सकते, ठीक है, अज ही घरे जा करके एक एटलस जरूर ले लियो, एक एटलस जरूर ले लेना, मैं दस देना कि मेरा मैनू पसंद लगता वधिया लगता, ठीक है, वो एटलस जरूर ले लियो एक बार सारे, है ना, ये तो कुछ हो रही आ गया, वो चिट्टे रंग का होंदा यार, यार कित्थे गया वो, यार मिल नहीं रहा मैनू लिंक ना, जेड़ा मैनू वधिया लगता थोनू उहदा लिंक ना मैं थोनू बाद विच भेज दूंगा, अच्छा आ रहा, आ देख लो जी, आ देख लो जिहड़ा इदां दा कुछ होएगा ना, यह एटलस मैनूं सब तो वधिया लगता है जी, तो आ तुसीं ले लैणा जी, ठीक है, एटलस जिहड़ा यह है ना यह वाला सब तो वधिया लगता मैनूं कि इहदे विच कंटेंट बहुत वधिया दित्ता होया, जिहड़ा आ वाला है यह तुसीं सारे ले लियो, ठीक है, उस तो बाद अगली गल दस दित्ती है ब्लैंक इंडिया तो वर्ल्ड वाले तुसीं ले ही लेने ना, तो जिहड़ी भी गल हैगी मैं डेली एक एक चीज़ करवा दे करूँगा उहनूं जाके अगे पढ़ लिया करो, दैट्स इट, ठीक है, आह चीज़ तुसीं पक्की तौर पर कर लेनी है, ठीक है जी, होर किसी ने कोई डाउट हो बेसिक वाली कोई चीज़ पूछनी हो तो पूछ सकता है जी, किसी ने कोई होर बेसिक चीज़ पूछनी है तो पूछ सकता है, हाँ जी हाँ जी बिल्कुल ठीक है सूरज, किसी क्लास है हाँ जी हाँ जी, वो तो चलन गया चलन गया अपनी, ठीक है जी, आओ आप बंदे ना थोड़ा मिलाई दी फिर, है ना, वो भज गया अपना, किसी भी बच्चे का कोई भी डाउट होगा तो भाई सिंपल सी बात है सबको पता है कहाँ पे मिलना है, पंजाब अड्डा 24/7 का जो टेलीग्राम ग्रुप है, हाँ जी 8 बजे लगूगी मेरा भरा, मेरी क्लास डेली ही लगती है, ठीक है डेली ही लगती है भरा, ठीक है, तो टाइम ना सारे आ जाओ, बेशक मैं लेट हो जावां, ठीक है, चलो जी हुण दो जी इजाजत तो आप चलते हाँ जी, तो मिलेंगे एक होर नवी क्लास, पर जाने तो पहला हाडा जिहड़ा भरा ठीक है ए बंदा आ गया अपना, है ना जी, को किसो करिए कंप्लीट, इन्हां नूं लूसेंट बारे दस दो सर, बहुत बच्चे पुछ रहे ने, मैं कहा लूसेंट जारी हैं तो रख ही लो पेपर तक, साडी तां क्लास साडी क्लास लाई चलो, बाकी मैं कहना एक बार लूसेंट रख लो, गलतियां बहुत ने सर दी क्लास नाल मैच जरूर कर लो, कुछ गलतियां हैगी सर किताब च आपां वी पढ़ी हुई है,
ਗਲਤੀਆਂ ਹੈ ਸਰ ਦੀ ਕਲਾਸ ਲਾਈ ਚੱਲੋ ਤੇ ਲੂਸੈਂਟ ਵੀ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹੀ ਚੱਲੋ ਜਿਹੜਾ ਸਟੈਟਿਕਲ ਪੋਰਸ਼ਨ ਹੈ ਸਰ ਬੱਚੇ ਪਿੱਛੇ ਦਾ ਮਿਸਲੀਨੀਅਸ ਉਹ ਬਹੁਤ ਸਰੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜਿਹੜੇ ਫਰਸਟ ਫਰਸਟ ਹੈ ਨਾ ਫਰਸਟ ਇਨ ਦਾ ਵਰਲਡ ਫਰਸਟ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਫਰਸਟ ਇਨ ਦਾ ਕੰਟਰੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਨੇ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਆ ਮਾਊਂਟ ਐਵਰੈਸਟ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਮੈਂ ਹਿਲਸ ਹੋ ਗਈ ਸਰ ਅੱਜ ਉਹੀ ਕਰਵਾ ਕੇ ਹਟੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਰ ਮੈਂ ਵੀ ਪ੍ਰਿਪਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਾਪੀਆਂ ਕਾਲੀ ਕਰਨੇ ਦੇ ਬਜਾਏ ਜੇ ਮੈਪ ਆਪਾਂ ਕਾਲੇ ਕਰੀਏ ਜ਼ਰਾ ਵਧੀਆ ਬਿਲਕੁਲ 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 ਮੈਪ ਮੈਂ ਉਹੀ ਦੱਸ ਕੇ ਹੜਿਆ ਨਾ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਆਪਾਂ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂਕਿ ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਛੋਟੀ ਵੀ ਹੈਗੀ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹੀ ਵੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਔਖਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਐਡਾ ਔਖਾ ਬੱਚੇ ਕੰਮ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸਰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਲਾ ਲਓ ਮੰਡ ਜੇ ਵਿਹਲੇ ਹੈਗੇ ਆ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਵਿਹਲੇ ਹੀ ਆਪਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਲੈ ਲਓ ਨਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈਆਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਆਪਾਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਰ ਲਈ ਗੰਗਾ ਕਰ ਲਈ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਕੀ ਨਾ ਬਣਦਾ ਸਰ ਇਹਦਾ ਇਹਦਾ ਇੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਜੀ ਬਣਦਾ ਪਦਮਾ ਬਣਦਾ ਇਹ ਯਮਨਾ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਮੈਚ ਮਿਲਦੀ ਆ ਹੋਰ ਨਰਮਦਾ ਹੋ ਗਈ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਤਾਪੀ ਹੋ ਗਈ ਇਹ ਕਿਉਂਕਿ ਵੈਸਟ ਫਲੋਇੰਗ ਰਿਵਰਸ ਦੋ ਹੀ ਨੇ ਸਰ ਹੋਰ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਹੈਗੀ ਸਰ ਹੋਰ ਮਾਹੇ ਔਰ ਛੋਟੀ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਇਹ ਸਵਾਲ ਬਣਦਾ ਸਰ ਸਾਬਰਮਤੀ ਤੇ ਮਾਹੇ ਸਵਾਲ ਬਣਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਥੱਲੇ ਵਾਲੀ ਸਰ ਗੋਦਾਵਰੀ ਹੋ ਗਈ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਕਾਰਵੇਰੀ ਗੋਦਾਵਰੀ ਪਿੰਨਰੂ ਵਹਿ ਗਈ ਹਾਂ ਚਾਰ ਪੰਜ ਦੇਖੋ ਟੋਟਲੀ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪ ਦੇਖੋਗੇ 10 ਰਿਵਰਸ ਨੇ ਆ ਦੇਖੋ ਸਰ ਸਾਡਾ ਸਾਡਾ ਬੰਦਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਦੇਖੋ ਇਹ ਸੂਰਜ ਕਸ਼ਪ ਵਿਆਹ ਵਾਲਾ ਮੁੰਡਾ ਨਿਖਰਿਆ ਵਿਆਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਹਾਂ ਜੀ ਗੰਗਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਰ ਨੇ 10 ਰਿਵਰ ਦੱਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੇਖੋ ਓਰੀਜਿਨ ਪੁਆਇੰਟ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾ ਗੋਦਾਵਰੀ ਦਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੁੰਦਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਦਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੁੰਦਾ ਕਾਵੇਰੀ ਦਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਓਰੀਜਿਨ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਡਿੱਗਦੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਜੀ ਵੈਸਟ ਆਫ ਬੰਗਾਲ ਤੇ ਉਹੀ ਗੱਲ ਸਮਝਾਈ ਹੈ ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਆਹ ਦੇਖੋ ਓਰੀਜਿਨ ਡੈਮ ਰਿਜ਼ਰਵਾਰ ਫਾਲ ਕਿਸੇ ਚ ਮਰਜ ਹੁੰਦੀ ਆ ਜਾਂ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਹੋਊਗਾ ਬਸ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹੀ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਸਰ ਨਦੀਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਔਖਾ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਕਾਲੀਆਂ ਕਾਪੀਆਂ ਕਰੀਆਂ ਕਲੋਂਗੇ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਰਹਿ ਜਾਊਗਾ ਪੜਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਹੈ ਫਿਰ ਕਰੀ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਜੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਬਹਿ ਜੀਏ ਸਰ ਨਦੀਆਂ ਪੜਨ ਬਹਿ ਜਾਓ ਅਸੀਂ ਕਮਲੇ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ ਇਹਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਸਰ ਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਇਹਨੂੰ ਸੌਰਵ ਬਿਹਾਰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕੋਸੀ ਨੂੰ ਇਹ ਕੁਝ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਆਵੇ ਇੱਥੇ ਦੇਖ ਲਓ ਥੋੜਾ ਬੰਗਾਲ ਦੀ ਨਦੀ ਇੱਥੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਪਰ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਦਮੋਦਰ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਨਾਲ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਇੱਥੇ ਦਮੋਦਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹਨੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸਰ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਕਰਾਇਆ ਠੀਕ ਹੈ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਵਾਰ ਵਾਰ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਸਰ ਲੂਸੈਂਟ ਜਾਂ ਅਰਿਹੰਤ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਪਤਾ ਚੱਕਰ ਕੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਹੈ ਦੁਬਾਰਾ ਦੇਖ ਲਈ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਹੈ ਲੂਸੈਂਟ ਵੀ ਨਾਲ ਰੱਖੋ ਜਦੋਂ ਕਲਾਸ 'ਚ ਆਇਆ ਮੰਨ ਲਓ ਸਰ ਨੇ ਜਦੋਂ ਪੜਾਇਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੜਿਆ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਉਹ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰ ਨੇ ਪੜਾਇਆ ਫਿਰ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਲੂਸੈਂਟ ਦੇਖੋਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਰ ਡਬਲ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਸਰ ਕਿਉਂ ਤੇ ਅਗਲੀ ਚੀਜ਼ ਕੋਈ ਵੀ ਡਾਊਟ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਟਾਈਪ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਜੇ ਸਰ ਦੇ ਵੀ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਕੋਈ ਡਾਊਟ ਦਾ ਟਾਈਪ ਕਰਕੇ ਬੱਚੇ ਨਾ ਪੁੱਛਣਾ ਤੁਸੀਂ ਫੋਟੋ ਕਲਿੱਕ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਭੇਜੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਹੀ ਹੈ ਨਾਲ ਟੈਗ ਕਰਕੇ ਕਿ ਇਹ ਵਾਲੇ ਮਾਸਟਰ ਨੂੰ ਆਹ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਆਪਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਚਲੋ ਜੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਆਪਣੀ ਕਲਾਸ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖਤਮ ਕਰਦਾ ਜੀ ਤੇ ਇਸ ਤੇ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਸਰ ਦੀ ਕਲਾਸ ਸਟਾਰਟ ਹੋਣਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਜੈ ਹਿੰਦ